परेशान हो गई हूँ दवाई ले लेके। हर क्लाइमेट में सर्दी पहले हो जाती है, कब फिर कफ हो जाता है, समझ में नहीं आता है क्या करूँ। इस परेशानी को टैकल करने के लिए हमारे पास सॉल्यूशन है। होप दिस वीडियो विल हेल्प यू। वॉच दिस टिल द एंड। हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे कोल्ड एंड कफ में आप कैसे अपने मेडिसिन को मिनिमाइज करें या अवॉइड करें। बट ये जो मैं सॉल्यूशन आपको दूंगी वो तभी आप पे वर्क करेगा अगर आपका इम्यूनिटी पावर अच्छा है। अगर आपका इम्यूनिटी पावर लो है देन यू हैव टू बाउंड टू टेक मेडिसिन एंड साइमल्टेनियसली यू हैव टू एंश्योर योर डाइट इज प्रॉपर। कुछ छोटे छोटे मिस्टेक्स हैं जो हम करते हैं। जैसे ही हमें कोल्ड होता है तो हम उसे टेक फॉर ग्रांटेड करते हैं और हम उसे सीरियसली नहीं लेते हैं, जिसकी वजह से वो बढ़ता जाता है। फिर सोर थ्रोट की प्रॉब्लम होती है, फिर किसी किसी को जेनेटिकली टॉन्सिल की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, जिससे वो वर्सन होता जाता है। नाउ इसको कंट्रोल करने के लिए आपको इमीडिएट स्टेप जो लेने हैं वो है गार्गल। यू शुड डू द गार्गल विथ सॉल्ट एंड जिंजर 3 times a day. Second thing, you have to take steam with लवंग और अजवाइन 3 times a day. यहाँ पे मैंडेटरी आपको प्याज और लहसुन का रस लेना है। 1 onion, 1 inch जिंजर, 1 गार्लिक, इसको आप ग्राइंड करेंगे। इसके रस में आप 1 स्पून लेमन डालेंगे और 1 स्पून हनी। इसको आप दिन में 2 बार लेंगे, एक आफ्टर ब्रेकफास्ट एंड 1 इज आफ्टर डिनर। अब यहाँ पे आप इंश्योर करेंगे कि आप एम्प्टी स्टमक नहीं ले रहे हैं। इससे आपको इरिटेशन होगी चेस्ट में और स्टमक में। ऑफिस में क्योंकि आप मेडिसिन नहीं ले रहे हैं, सो नेक्स्ट सॉल्यूशन ये है कि जब आप ऑफिस जाते हैं तो अपने साथ 2 लवंग लीजिए या एक बड़ी इलायची लीजिए काली वाली। आप दांत में लवंग रखिए, उसको चबाइए, अपने आप धीरे धीरे उसका रस निकलेगा और आपके थ्रोट में इरिटेशन कम होगा। नेक्स्ट सॉल्यूशन दूसरा ये है कि आप गुड़ की छोटी छोटी गोलियां आप 2 से 3 आप अपने पास रख सकते हैं ड्यूरिंग ऑफिस आवर्स। इसको आप कैसे बनाएंगे, आप 1 tablespoon गुड़ लेंगे, सौंठ 1 teaspoon लेंगे, थोड़ा सा पिंच ऑफ पेपर लेंगे, पिंच ऑफ हल्दी लेंगे। इन सबको मिक्स करके इसकी छोटी छोटी गोलियां बना के रखेंगे। 2 से 3 गोलियां आप ऑफिस में लेके जाएं। जब आपको इरिटेशन हो तब आप ये मुंह में इसको आप सिर्फ आपको चूसना है। नेक्स्ट इज डाइट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल। ऐसे वक्त पे आपको हाई प्रोटीन इंटेक डाइट रखना है, जिसमें आप वेज और नॉन वेज में लाइट डाइट लेंगे। जैसे आप खिचड़ी ले सकते हैं, खिचड़ी की आप बहुत सारी वेराइटीज बना सकते हैं विथ चेंजिंग डिफरेंट दाल्स। ओके, देन आप एग ले सकते हैं, आप सूप्स ले सकते हैं। मंचाओ सूप आपको अवॉइड करना है, उसमें काफ़ी सारे सॉसेस होते हैं। उसको रिप्लेस करके आप मूंग दाल सूप ले सकते हैं, येलो मूंग सूप ले सकते हैं, टोमेटो सूप ले सकते हैं, चिकन सूप ले सकते हैं। सो ये आपको इम्यूनिटी पावर को भी हेल्प करेगा और आपके लिए इजीली डाइजेस्टेबल भी होगा और आपको स्ट्रेंथन भी करेगा। नेक्स्ट सॉल्यूशन जो आपके एक्सरसाइज का है वो है आलोम विलोम और भस्त्रिका। इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करेगा। योगा फॉर ब्लॉक नोज मैंने ऑलरेडी आपको दिया हुआ है, आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट इज एसी रूम में नहीं सोएं, फैन के नीचे नहीं सोएं, जिसकी वजह से आपको साइनस की भी प्रॉब्लम होगी और ब्रीथिंग में भी प्रॉब्लम होगी। ये जो छोटी छोटी बातें हैं ये आपको टेक केयर करनी है टू अवॉइड मेडिसिन। एंश्योर करें अगर 1 वीक तक आपका रिकवरी नहीं हो रहा है देन प्लीज स्टार्ट टेकिंग मेडिसिन। ओके, ऑल्सो एंश्योर कि आप अपना इम्यूनिटी बिल्ड करें सो दैट यू शुड बी लेस प्रोन टू कोल्ड एंड कफ एंड getting infection from others. Let me know in feedback section how it has helped you. Then please share this video as much as you can.